फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो चलिए मैं अपना बिहार एसएससी का टाइपिंग एक्सपीरियंस बताता हूँ, किस प्रकार का टाइपिंग मटेरियल आ रहा है और भी बाकी चीज, ठीक है ना। तो आज का एग्जाम तो लगभग हो ही गया है ना। तो काम देगा ये 15, 16 और 17 वाले डेट में जिन स्टूडेंट का है वो इसको आप देख सकते हैं, है ना। तो सबसे पहला बात ये रहा कि टाइपिंग का जो मटेरियल है ना, टाइपिंग का जो मटेरियल है वो कैसा आ रहा है। तो टाइपिंग का मटेरियल जो है, कंटेंट है, वो आपका इजी आ रहा है। इजी कहने का मतलब ये है ना आपका कि कोई स्पेशल कैरेक्टर इसमें है ही नहीं, ठीक है ना। आपका है तो ए से जेड तक, ठीक है, और फुल स्टॉप। कल वाले का रिव्यू भी कुछ ऐसा ही था, आज हमने दिया तो ऐसा ही था। तो ए से जेड तक का आपका अच्छा यूज हो रहा है, वही है, ठीक है। कैप्स लॉक ये सब तो यूज होता है, वो होगा ही, ठीक है। तो ना तो आपका ये डबल वाला जो बोलते हैं, कौन सा इन्वर्टेड कॉमा बोलते होंगे, है ना। तो ये कॉमा भी नहीं है, तो यानी कि जो भी एक्स्ट्रा कैरेक्टर या फिर डिजिट भी नहीं पूछ रहा, कुछ नहीं पूछ रहा है, ठीक है। और आपको हाँ, तो चलिए पहले एग्जाम के बारे में बताते हैं, और भी कुछ बताएंगे। तो जब सबसे पहले अंदर जाइएगा तो आपको क्या है, दो बाकी काम जो होता है, बायोमेट्रिक तो नहीं ले रहा है, सिर्फ फोटो खींच रहा है ना। तो आपको ले क्या रहा है, एडमिट कार्ड जो फिलहाल जारी हुआ है, मेंस का एडमिट कार्ड नहीं ले जाना है ना। और फोटो आईडी, इसका फोटो कॉपी ले रहा है। और एडमिट कार्ड में 2 पेज होते हैं, दोनों पेज, ये तीनों को पिनअप करके एक एडमिट कार्ड में एक पे सिग्नेचर करवाना होता है, उसको वो ले जाता है, ठीक है ना। आपको रिटर्न नहीं करेगा, और एक आप तो कॉपी करके रख ही लीजिएगा। तो टाइपिंग में यही है कि कोई भी स्पेशल कैरेक्टर नहीं है, जितने भी वर्ड्स है उसमें भी इजी है। कुछ लंबे शब्द 10-5 तो पूछना होता है, वो पूछा जाता है। तो लगभग इस पैटर्न पे अभी टाइपिंग हो रहा है। हाँ, तो ये तो हुआ कि आपका ये हो गया। तो आपको है क्या, यहाँ उसको क्या बोलते हैं, हाईलाइट। ये तो आपने कल भी देखा होगा ही। तो हाईलाइट हो रहा है, हाईलाइट येलो कलर से हो रहा है, और जब गलत हो रहा है तो वो रेड कलर से हो रहा है। साथ ही साथ यदि गलत हो रहा है तो आप पीछे आके उसको ठीक कर सकते हैं, है ना। जहां भी गलती हो वहां जाके भी आप ठीक कर सकते हैं, लेकिन बार बार ठीक करने से आपका स्पीड घटेगा, ठीक है ना। तो इजी कंटेंट रहते हुए भी बहुत सारे बच्चे से ये क्लियर नहीं हो पा रहा है। तो इजी तो जरूर मिल रहा है, तो थोड़ा सा 16-17 वाले इसको ध्यान देंगे। तो ज्यादा इसमें क्या बताऊं, और हमें देखते हैं आज की वीडियो में इतना ही।